सुमाया जी आपके लिए बहुत ही प्यारा सा रोमांटिक लव रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो नाम लिखे कमेंट करें। सुमाया जी कहाँ हो, फ़ोन आया है, थोड़ा ध्यान दो इधर। फ़ोन आया है, फ़ोन उठा लो, बात कर लो, कोई तुमसे बात करना चाहता है। सुमाया जी फ़ोन आया है, बहुत देर से फ़ोन बज रहा है, अगर सुन पा रही हो तो कृपया फ़ोन उठाने की कोशिश करो। प्लीज फॉर द कॉल सुमाया।